क्यों कोई कैसे कुड़ी थे और अच्छा ठीक ट्रैक सड़क वन पे कर ट्रैक चल रहा है यार अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू एनी व्लॉग। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, आपके घर वाले भी सब खैरियत से होंगे। तो अभी बज रहे सुबह के 5:30, तो हमने नमाज भी पढ़ ली है। तो आज का प्लान है, हमें जाना है आज मरगन टॉप, देखेंगे वहाँ क्या क्या सीन रहेगा और आपको भी दिखाएंगे। तो मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे। क्यों कोई कैसे कुड़ी थे क्यों कोई पेट्रोल चोरा Baya, oh baya var orası paka. Var bak güzel diye. Buz. तो गाइस अभी 8 बज के, अभी हम कोकरनाग में हैं। अभी हम पियेंगे अभी यहाँ पर चाय, आप देख सकते हैं। ये तो क्या चुता है कारण हाशिम साहब। अच्छा ठीक कशर दूध क्या वाला भाई क्या वाला मुतलिक स्वादी कर रही। तो अभी हम यहाँ पर चाय पियेंगे, तो मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे। 6 hours later. So guys, हम बढ़ रहे हैं मरगन टॉप की तरफ। आप देख सकते हैं अभी हमें 20 किलोमीटर चलना है और तो फिर पहुंचेंगे मरगन टॉप। ये मेरे आप देख सकते हैं तब तक यहाँ का नज़ारा ब्यूटीफुल व्यू है यहाँ से। Minutes later. इंसान के ट्रैकर क्या ये सड़क है ना, ये ट्रैक ये सड़क वन पे कर ट्रैक तसेन मेर का समझ रहा बस ना अगर दोन ट्रैक तो वो मगर उस असली मुझे सड़क से सर्च कर वो असल का चोरनाग होता है ये कर को चाहिए गस 12 घंटा एवरेशन का 20 घंटा से स्कूटी ट्रैवल अफो तो जी गाइस, अभी हम 10-15 मिनट के बाद पहुंचेंगे बराबर मरगन टॉप पर। तो देखेंगे क्या क्या सीन रहेगा और आपको भी दिखाएंगे। तो आप इस व्लॉग को पूरा देखिएगा। तो मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे।
जी गाइस, हम मरगन वैली में है अभी अभी हमें जाना है वहाँ से ट्रैक करने। आपको मैं दिखा सकता हूँ कहाँ से जाना है। अभी हमें वहाँ से जाना है ट्रैक करने। वो वहाँ पर है, हमारा वेट कर रहे थे। इसको वॉशरूम जाना था, इसके साथ में आया। तो जी गाइस, अब हमें यहाँ से ट्रैक करना है वहाँ की ओर, ऊपर जाना है टॉप पर, मरगन टॉप पर। अभी हमें मरगन वैली में जाएंगे ऊपर टॉप पर, देखेंगे कैसा नज़ारा है वहाँ से और आपको भी दिखाएंगे। आप इस व्लॉग को एंजॉय कीजिए। तो मिलते हैं आपसे आगे। A few moments later. सो गाइस, अभी हम चल रहे हैं, हमें देखनी है लेक्स वहाँ से। यहाँ से 6 लेक्स है। यहाँ से अब जहाँ से हम अभी जा रहे हैं वहाँ से 2 है और वहाँ से 4 है। तो आप देख सकते हैं कहाँ से 2 है और कहाँ से 4 है, आपको मैं दिखाऊंगा। पहले यहाँ से जाना है, यहाँ से पहले देखेंगे 2 लेक्स, फिर वहाँ से जाना है बाद में, वहाँ से है 4 लेक्स, टोटल 6 लेक्स देखेंगे। अब जब हम लेक के पास पहुँचेंगे तो मिलेंगे आपसे सीधा वहीं पर। तब तक के लिए बाय। 5 minutes later. सो गाइस, हम शायद पहली लेक के पास पहुँचने वाले। आप देख सकते हैं यहाँ का मौसम, आप देख सकते हैं यहाँ का मौसम कैसा है। कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है आगे से। देखिए फॉग कितना है आगे। सो गाइस, यहाँ से इतना फॉग है, लेक दिख ही नहीं रही है। आप देख सकते हैं कितना फॉग है यहाँ से। आप देख सकते हैं कितना फॉग है, कुछ दिख ही नहीं रहा है लेक कहाँ पर है। पानी की आवाज़ वहाँ से आ रही है, मगर पता नहीं कहाँ से जाना है अब। A few inches later. गाइस, अब हम जा रहे हैं वापस, क्योंकि यहाँ से वो 2 लेक्स दिखाई नहीं दी क्योंकि फॉग काफ़ी ज़्यादा था। तो अब हमने यू टर्न लिया। अब जाएंगे 4 लेक्स के पास, जिसको बोलते हैं चोहरनाग। वहीं पर जाएंगे, देखेंगे क्या सीन रहेगा और आपको भी दिखाएंगे। तो मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे। तो जी गाइस, आप देख सकते हैं, आपको लेक दिखाई दे रही होगी। ये चोहरनाग की फर्स्ट लेक है। आप देख सकते हैं, यहाँ से भी आप देख सकते हैं व्यू। अब आपसे सीधा मिलते हैं लेक के पास। सो गाइस, ये रही चोहरनाग की पहली लेक। आप देख सकते हैं, आगे नहीं जा सकते क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा दलदल है, वहाँ से जा सकते हैं। अभी हमें जाना है 3 लेक के पास और, तो बढ़ रहे हैं हम दूसरी लेक की ओर। सो गाइस, आप देख सकते हैं दूसरी लेक चोहरनाग की। वाओ ब्यूटीफुल। वो चल रहे हैं सुहेब और बड़ा भाई आगे, साहिल भाई, हाशिम और बख्तावर पीछे है अभी बहुत ज़्यादा। आपको भी यहाँ आना चाहिए, मरगन टॉप। यहाँ पर चोहरनाग पे स्टे करना चाहिए। ब्यूटीफुल व्यू भी है यहाँ से, देख सकते हैं कितनी अच्छी लेक है। तो मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे। क्या Hoş mu liye zayn emin. क्या बिस्किट है? Ne an biskut zı akıyor mete akşama yetmiyor. जो आकर बिस्कुट इसान शेयरिंग इज केयरिंग ब्रो। Yala jaga to joker. आगो हो प्लीज दा। Ya bu simple. Simple ha magar sen beraber bunta. Çutur giyer. Bu avi. करे ब्रो इसका फोटो शूट चल रहा है यार। Ya foto var. मैं आ गई हूँ। A few inches later. सो गाइस, अब हम बढ़ रहे हैं तीसरी लेक की ओर। तीसरी लेक भी देखेंगे और आपको भी दिखाएंगे। अब मिलते हैं आपसे सीधा अब तीसरी लेक पर। सो गाइस, जो आपको ये लेक दिख रही है, ये 4th लेक है। मुझे ही थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था उधर, तो मैंने कहा था ये तीसरी नहीं, ये 4थी वाली लेक है। तो मिलते हैं आपसे सीधा वहीं पर। गाइस, हम 4th लेक के पास पहुंच गए। आप देख सकते हैं, वो है नीचे वो लेक 4th वाली। अभी हम जाएंगे उधर ही। अभी
उनका वेट कर रहे हैं, साहिल भाई और बख्तार को, वो उधर है। तो मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया था, मुझे लगा वो ये है थर्ड वाली लेक, मगर ये थर्ड वाली नहीं है, फोर्थ वाली है। तो अभी हम जाएंगे इस लेक के पास, तो आपको भी दिखाएंगे। तो मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे। तो आप देख सकते हैं फोर्थ वाली लेक चोहरनाग की, माशाअल्लाह काफ़ी अच्छी लेक्स है यहाँ पर, आपको भी यहाँ आना चाहिए। हाशिम साहब क्या बासियो तोह ट्रैकस मुतलिक, क्युथ ओस ट्रैक? ट्रैक असल ठीक, लेक लगभग सानन लगभग 4 लेक, ठीक, लेकिन यमो योर आमत अम ब्रो एक्सपीरियंस ज्यादा ट्रैक तमो वो हुद साइड बे 2 लेक गई तपर व्यू पॉइंटस तान, लेकिन तम ब्रो गो नफर साहिल भाई तम दोप तथ दूर लेक, ठीक, तमी सह वापस अम पे कर 4 लेक कवर, 4 लेक पे वापस पकान, वो करो बुत गोची लेक पे स्टे, बनावो मैगी वैगी तथ बे क्या खोन चोन, बाकी ट्रैक असल। ठीक, करान ट्रैकरन अपील तम यून योर, तम करान विजिट ये असल ट्रैक, ज्यादा खसन वसन तुम कहें प्लेन। 5 minutes later. सो अभी ये भाई साहब मैगी बनाने जा रहा है। मैगी इस गई मैगी, अंग्रेज नफर। हाशिम साहब तूर लजस सैफ साहब तूर छा जबरदस्त मैगी पहाड़ों वाली मैगी अच्छी। सूया चलना। तो गाइस अब हम घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। काफ़ी अच्छा ट्रैक रहा हमारा आज का, काफ़ी अच्छी जगह भी थी ये, हमने चारों लेक्स भी देख ली। आपको भी यहाँ आना चाहिए, काफ़ी ब्यूटीफुल व्यू भी था यहाँ से। तो अभी हम जा रहे हैं, सहब, हाशिम और बड़ा भाई आगे चल रहे हैं, हम 3 पीछे चल रहे हैं, साहिल भाई, मैं और बख्तार। तो अब हम नीचे की ओर जा रहे हैं जहाँ पर हमारा ट्रांसपोर्ट है। हम अपना ट्रांसपोर्ट लेंगे और सीधा घर की तरफ रवाना हो जाएंगे। तो मिलते हैं आपसे सीधा वहीं पर। उससे पहले आप ये नज़ारा देखिए। Fifteen minutes later. सो गाइस अब हम वापस जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। पकड़िया जैसे मज़े हो साज? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़ा आया। ठीक, देखा वापस घर की तरफ, बस अल्लाह से दुआ है कि खुशी खुशी और अच्छे से इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलो मिलते हैं आपसे फिर सीधा घर पर।
10 बज चुके हैं अभी। तो गाइस अभी हम फतेह कदल में हैं, आप देख सकते हैं। तो बड़ा भाई अब यहीं से घर जाएंगे। अभी हम फतेह कदल बराबर हाईवे ही मोको जी गाइस अभी मैं घर पहुंच गया, अभी बज रहे 10:15। तो आई होप कि आपने इस व्लॉग को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय किया होगा। तो अब इस व्लॉग को यहीं पर एंड कर देते हैं। तो मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।